नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हिंदी टाइपिंग कीबोर्ड के बारे में। दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे मोबाइल में यहाँ पर मैक्सिमम मोबाइल में जो है हिंदी टाइपिंग नहीं होता है। अगर हम बोलते हैं तो वो इंग्लिश में टाइपिंग हो जाता है, हिंदी टाइपिंग नहीं होता है। तो दोस्तों अगर आप भी अपने मोबाइल में हिंदी लैंग्वेज टाइपिंग कीबोर्ड इस्तेमाल करना चाहते हो, वो कैसे करना है इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक पूरा देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले बता दूँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर देना, वीडियो को एक लाइक कर देना। और अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँ, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर लेना। वहाँ पर कमेंट वाले ऑप्शन पर कमेंट करना, आपको जो भी क्वेश्चन है आपका उसका रिप्लाई आज के आज ही मिल जाएगा। तो ज़रूर से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके रख लेना, और वहाँ पर और भी अपडेट्स ऑफर्स के बारे में आपको पता चलता रहेगा। सबसे पहले टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके रख लेना। चलिए दोस्तों वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या होगा, यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, प्ले स्टोर ओपन करेंगे। प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे जिसका नाम है देश। यहाँ पर आपको मैं दिखा देता हूँ, इस तरह से लिख के ऊपर में आ जाएगा देश हिंदी कीबोर्ड, इस तरह से करके आ जाएगा। चलिए मैं टाइप कर देता हूँ देश हिंदी कीबोर्ड, ठीक है, आ गया। ये सबसे ऊपर में ही आ गया देश हिंदी कीबोर्ड। इसे इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद बिल्कुल सही तरीका मैं आपको बताऊंगा जिससे ये फुल वर्क करेगा। अगर आप कोई भी गड़बड़ करोगे तो फिर वर्क नहीं करेगा, ठीक है। ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद देश हिंदी कीबोर्ड में आपका स्वागत है। पहले कीबोर्ड एक्टिवेट करें। यहाँ पर एक्टिवेट कीबोर्ड पर क्लिक करना है, देश ठीक हिंदी है। कीबोर्ड चुनें। यहाँ पर ये देख रहा है आपको देश हिंदी कीबोर्ड, इस बटन को ये ब्लैक कलर का है, ब्लू कर देना है इस तरह से, ठीक है। ब्लू कर दिया। नीचे दिए गए सिलेक्ट बटन पर क्लिक करें। अब सेलेक्ट कीबोर्ड पर क्लिक करेंगे। देश हिंदी कीबोर्ड चुनें। यहाँ पर जैसे कि बोला गया है देश हिंदी कीबोर्ड, ये सबसे ऊपर में आ रहा है, मैंने इसे क्लिक कर दिया है। अब आप देश हिंदी कीबोर्ड का उपयोग किसी भी ऐप में और कर सकते हैं। यहाँ पर अब हमारा जो है कीबोर्ड तैयार हो चुका है, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि ये वर्क किस तरह से करेगा, ठीक है। अब हमारा इसमें प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। अब जैसे कि हम व्हाट्सएप पर आते हैं, ठीक है। व्हाट्सएप पर हम मैसेज करते हैं, कुछ लिखना चाहते हैं, तो चलिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। जैसे कि हम हिंदी में टाइपिंग करना चाहते हैं, एक तो हम बोल के हिंदी में टाइप कर सकते हैं, जैसे कि हेलो, देखो हेलो बोला, हेलो आ गया। आपने देखा जो जो मैं बोल रहा हूँ उसका हिंदी में आ रहा है, ठीक है। और एक और अब जो हम टाइप भी करेंगे वो भी हिंदी में टाइप होएगा। क्या देखो कर रहे क्या कर रहे हो। यहाँ पर अब हमें बड़ी सरलता से हिंदी में टाइपिंग करने को मिल रहा है, और यहाँ पर वॉइस जो कीबोर्ड है यहाँ पर बोलकर भी हम हिंदी में टाइप कर सकते हैं। तो मुझे ये वाला एप्लीकेशन बहुत अच्छा लगा है। आपको कैसा लगा है वीडियो के नीचे कमेंट में बताना, और अगर आपको इस वीडियो से हेल्प हुआ है तो वीडियो को लाइक करके इस वीडियो को अपने सभी फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर करना। आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद।